एबे वर्तमान पाणीपाग विभाग सूचना आसीछि जे भेरी सिभियर साइक्लोन स्ट्रोम रूप नेब बात्या यास 166 किमी बेगरे पवन बहिब एवं ओडिशा रे अति प्रबल वर्षा सहित वज्रपातर आशंका मध्य रही एवं केउ सब जिले में यह बात्या प्रभाव पड़िब ता सहित केउ सब अंचल को विपद रही से नहीं संपूर्ण खबर जानिबा किंतु ता पूर्व समस्त को गोटे छोटिया रिक्वेस्ट ये वीडियो को आपणक सांगसाथी व्हाट्सएप फेसबुक किंबा जेकोसी सोशल मीडिया रे बहु मात्रा रे शेयर करंतु जहा फल अन्य माने जानिबा सह सतर्कता अवलंबन करिवे। ता सहित आपण जदि आम चैनल रे नुआ एवं प्रथम थर पई हम चैनल को आछुछंती ताहाले वीडियो तळे थिबा नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को प्रेस करंतु और बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को ओके करी रखंतु जहा फल रे जेबे भी लेटेस्ट न्यूज आपण माने आम चैनल रे पाई परिबे। तेबे चलंतु डेरी नगरी खबर उपरे नजर पकाइबा। बंगोपसागर रे सृष्टि होइथिबा बात्या यास अति भीषण बात्या भावे स्थलभाग छुई पारे। 26 तारीख संध्या बात्या पारादीप और सागरद्वीप मध्य भागरे स्थलभाग अतिक्रम करिपारे। एही बात्या भारतीय पाणीपाग विभागर पूर्वानुमान अनुसार बात्या स्थलभाग छुईबा बेलकू यार प्रभाव रे घंटा प्रति 155 रु 165 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब। उपकूल समय समय यह 185 किलोमीटर बेगरे झटका दे पारे। तेबे समुद्र रे देखा देइथिबा लघुचाप क्षेत्र केउ स्थिति रे थिले केते मात्रा रे पवन बहे जानंतु। भारतीय पाणीपाग विभाग कहिबा अनुसार लघुचाप अवपात रे परिणत हेले पवन बेग घंटा प्रति 30 रु 50 किलोमीटर रही थाए। सेहि भली गभीर अवपात रे पवन बेग घंटा प्रति 50 रु 50 किलोमीटर रही थाए। अवपात जितेबेले बात्यारे परिणत हुए सेतेबेले पवन बेग बढ़ी घंटा प्रति 60 रु 80 किलोमीटर हुए। सेहि भली भीषण बात्या बेले पवन बेग घंटा प्रति 90 रु 120 किलोमीटर होई थाए। अति भीषण बात्या होई सामुद्रिक झड़ स्थलभाग छुईले सेतेबेले पवन बेग घंटा प्रति 120 रु 165 किलोमीटर रही थाए। सेहि भली अतिरु अति भीषण बात्या समय स्थलभाग पवन बेग घंटा प्रति 166 रु 220 किलोमीटर रे बहे। एक्सट्रीम सिवियर साइक्लोन स्ट्रॉम पर यह सुपर साइक्लोन स्ट्रॉम बा महाबात्या होता है। समय पवन बेग अधिक होता है। घंटा प्रति पवन बेग 220 किलोमीटर को छुई थाए। 1999 महाबात्या पर अम्फान को बंगोपसागर में सृष्टि होता सुपर साइक्लोन श्रेणी में अंतर्भुक्त करा जायछि। तेणु पारादीप रु सागरद्वीप मध्य लैंडफॉल करिब बात्या यास। पाणीपाग विभागर पूर्वानुमान 26 संध्यारे छुईब स्थलभाग। जदि भिडियोटी आपण मानक पसंद आछि वीडियो को बहु मात्रा रे लाइक करंतु, कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु और वीडियो को समस्त को शेयर करंतु। वीडियो को फुल देखिबार आपण मानक अशेष अशेष धन्यवाद। रोची पुणी किछि नवा खबर नै देखा हबो सेतेबेले जाय रहूची। नमस्कार।